So for the concept of hydrocarbons, we started. What are hydrocarbons? Okay, these are the compounds of hydrogen and carbon. Hydrogen or carbon ke compounds ko hum hydrocarbons kehte hain. Okay, and they can be the simplest organic compounds. Organic hai, jahan par carbon ki chemistry aa jati hai, that actually forms the organic compounds. और इनका ओरिजिन कहां से है? दे आर डिराइव फ्रॉम द पेट्रोलियम. दे आर हैविंग पेट्रोलियम ओरिजिन. जहां पर हम सिंपलेस्ट जो है हमारे हाइड्रोकार्बन, वी कैन डिराइव देम द वेरी सिंपलेस्ट वन. और जो हायर वाले हैं, द हायर ग्रुप्स, दैट वी कैन डिराइव फ्रॉम द सिंपलेस्ट हाइड्रोकार्बन. So hydrocarbons, they are classified under two categories as saturated hydrocarbons and they are unsaturated hydrocarbons. Saturated hydrocarbons, they are mainly the hydrocarbons in which carbon-carbon they bear a single bond. And if the carbon-carbon it bears double or triple bond, they are known as unsaturated hydrocarbons. Is it clear? Saturated hydrocarbons in which the carbon-carbon is having the single bond, they are saturated one. Unsaturated hydrocarbons are those hydrocarbons in which the carbon-carbon is bearing either double or triple bond. Okay, for carbon-carbon single bond, these compounds, they are also known as alkanes. For carbon-carbon single bond, such compounds, they are also known as alkanes. क्या कहते हैं हम इनको? Alkanes कहते हैं. तो saturated hydrocarbons को आप और क्या कह सकते हो? हम इनको alkanes कह सकते हैं. Unsaturated hydrocarbons में the carbon-carbon double bonded structure, they are known as alkenes, and triple bonded structures, they are known as alkynes. What I said is, when the carbon-carbon is bearing a single bond, they are known as alkenes. तो हम यहाँ पे सिंपली ये कह सकते हैं कि जो सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन्स है, हम उनको और क्या कहते हैं? हम उनको एल्केन्स कहते हैं. ओके, एंड अनसैचुरेटेड में क्योंकि दो कैटेगरीज हैं, अलग अलग हैं, एक सिंगल, एक डबल बॉन्ड है और एक ट्रिपल बॉन्ड है. तो अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन्स में जहां पर कार्बन कार्बन के बीच में डबल बॉन्ड है, उनको हम कहते हैं एल्कीन्स, ALKENES. और अगर कार्बन कार्बन के बीच में ट्रिपल बॉन्ड है, दे आर नोन एज एल्काइन्स, ALKYNES. ओके, दे आर नोन एज एल्काइन्स. इज दिस क्लियर? हां जी, इज दिस क्लियर टिल नाउ? ओके, नाउ कमिंग टू द नेमिंग पोर्शन, कि हमने इन हाइड्रोकार्बन्स की नेमिंग कैसे करनी है. See, there is one chart which will include the word root. Word root, it is going to convey you the number of carbon atoms. How many number of carbon atoms are present? Okay, that will be conveyed by the word root. If there is only one carbon, two carbon, three, four, five, six. Okay, if there is one carbon, the word root is meth. क्या इसका word root है? Meth, M-E-T-H, meth. Okay, for two, that is it, meth, it. Prop, but, pent. C6 is hex. Okay, हम छह तक ही कर लेते हैं, right? C6 is hex.
So C1, C2, C3, C4. C1, that means C is carbon. If there is one carbon, then the word root will be meth. Two carbons, the word root will be eth. Three carbons, the word root will be prop. Four ke liye but aayega word root. Five ke liye pent aayega. Aur six ke liye hex aayega. Is this clear till now? बता दिए बेटा, बाकी भी बता दिए मैंने. ओके, मिथ, इथ, प्रॉप, ब्यूट, पेंट, हेग्स, हेप्ट, ऑक्ट, नॉन एंड डेक. ओके, तो ये फर्स्ट 10 जो है वो कार्बन एटम्स के लिए हमने आपको बताई है. दैट आर द वर्ड रूट्स. नाउ द कंप्लीट नेम ऑफ द हाइड्रोकार्बन. अब आपके पास मैंने एक हाइड्रोकार्बन दे दिया है जिसमें डबल बॉन्ड है, ट्रिपल बॉन्ड है, ओके, या सिंगल बॉन्ड है. अब आपने उसका नेमिंग कैसे करनी है. Okay, the way to name any hydrocarbon is firstly you will be writing its word root. तो किसी भी चीज का जब आपने naming करनी है किसी भी hydrocarbon की, either single, double or triple, तो सबसे पहले आपने क्या लिखना है, आपने उसका word root लिखना है. Word root के साथ अगर तो वो single bonded है, if that is single bonded, तो आपने साथ में ए एन ई एन लगा देना. वर्ड रूट के साथ अगर वो सिंगली बॉन्डेड है, ओके, तो आपने एन लगा देना है. अगर वो डबल बॉन्डेड है, अगेन वर्ड रूट लिखो और साथ में अटैच करो ईन, ई एन ई. देखो एल्केन्स बताया, आई टोल्ड यू एल्केन, एल्केन का एन वर्ड आपने लिखना है वहां पे. आई टोल्ड यू एल्केन, एल्केन का एन वर्ड हमने वहां पे शो करना है. देन इट्स एल्कीन. तो ये जो लास्ट वाला ई एन ई है ये हमने वहां पे लिख दिया. फिर नेक्स्ट क्या था, आइन, एल्काइन लिखा हमने. तो इसका जो लास्ट वाला वाई एन ई है वो हमने लिख दिया. ओके, तो किसी भी हाइड्रोकार्बन की नेमिंग के लिए हमने क्या यूज करना है, हमने उसका वर्ड रूट लिखना है पहले कि कितने कार्बन है. वन है, टू है, थ्री है, फोर है, फाइव है, सिक्स है. ठीक है, नॉर्मली सिक्स तक आप करोगे, सिक्स सेवन तक, उसके बाद नहीं जाती है सीरीज, राइट. तो उसके बाद अगर वो सिंगल बॉन्डेड है, डबल बॉन्डेड है या ट्रिपल बॉन्डेड है, उसके साथ साथ आपने लिख देना. नाउ लेट्स स्टार्ट विद द फर्स्ट वन, एल्केन्स. सबसे पहले हम एल्केन्स के लिए स्टार्ट करते हैं. Let's start with the alkanes. Alkanes की सीरीज लिखते हैं सबसे पहले. अब फर्स्ट वाला क्या बनेगा, C1, वर्ड रूट है मिथ, और साथ में मैंने लगा देना है एन. तो ये ज्वाइन करके क्या बन गया, मिथेन. ये ज्वाइन करके क्या बन गया, मिथेन. अब ये मैंने इसका नेम तो लिख लिया, इसका फॉर्मूला क्या होगा, what will be its formula. So alkanes, they are given by a general formula of CnH2n+2. This is the general formula for the alkanes. This is the general formula for the alkane. Ab dekho, n jo hai, that is the number of carbon atoms. N is the number of carbon atoms. आपको पता चल गया है कि मैं एक कार्बन एटम की बात कर रही हूं, तभी मैंने मिथ लिखा. ओके, नाउ सब्स्टिट्यूटिंग N as 1, C1H2N, यानी कि 2 2 plus 2 4. सो यू कैन सिंपली राइट डाउन एज CH4. तो मिथेन का जनरल फॉर्मूला क्या है, दैट इज CH4. ओके, दे ऑल आर जॉइंड बाय द सिंगल बॉन्ड. तो कार्बन को रखो सेंटर में और चार हाइड्रोजन जो है वो साइड पे बना दो. तो ये इसका स्ट्रक्चर भी बन गया. दिस इज द स्ट्रक्चर ऑफ दिस, राइट. नाउ कैन वी इमेजिन द स्ट्रक्चर, क्योंकि CH4 का स्ट्रक्चर मैंने ऑलरेडी आपको बताया हुआ है. तो कैसे बना होगा, कार्बन इज हैविंग 4 वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स. Each hydrogen is having one electron. तो ऐसे इन्होंने क्या कर दी होगी, bonding कर दी होगी.
okay, where the carbon is covering all these atoms. So carbon 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 carbon ka octet complete. Hydrogen 1, 2 iska duplet complete, iska bhi complete hai, iska bhi complete hai aur iska bhi complete. So in this way the structure CH4 will be formed. Okay, now coming to the next one. अब हमने ये पहला मेंबर जो है वो डिस्कस किया है एल्केन फैमिली का. नाउ कमिंग टू द सेकंड मेंबर. नाउ कमिंग टू द सेकंड मेंबर, सेकंड के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, C2 लेना पड़ेगा और C2 पे वर्ड रूट है इथ. C2 पे वर्ड रूट है इथ, तो इथ प्लस एन, तो ये बन जाएगा इथेन. इथ प्लस एन इट विल बी इथेन. अब कार्बन दो है सो यहाँ पे टू पुट करो, टू टू जा फोर, फोर प्लस टू सिक्स, सो डेट इज C2H6. C2H6 किसका फॉर्मूला है, इथेन का. स्ट्रक्चर देख लेते हैं हम C2H6 का. अगर मैं इसको थोड़ा सा खोल के लिखूं तो डेट मीन्स ईच कार्बन इज बेयरिंग 3 हाइड्रोजन, इसका यही मतलब हुआ. दो कार्बन है उन्होंने 6 हाइड्रोजन शेयर किए हैं, तो अगर आप ये देखो एक के पास कितने हैं, तो 1 is having the 3 hydrogen. ओके, तो कैन वी इमेजिन द स्ट्रक्चर लाइक दिस वेयर कार्बन कार्बन इज बेयरिंग द सिंगल बॉन्ड एंड 3 hydrogens आर प्लेस्ड हेयर एंड 3 hydrogens दे आर प्लेस्ड हेयर. सो दिस इज द ओपन स्ट्रक्चर फॉर दिस इथेन. ठीक है, ओपन मींस मैंने इसको थोड़ा सा खोल के लिखा है, अब बॉन्ड्स की फॉर्म में रिप्रेजेंट किया है द ओपन स्ट्रक्चर फॉर दिस. नाउ लेट्स इमेजिन हाउ द स्ट्रक्चर कैन बी फॉर्म्ड. ठीक है, ये स्ट्रक्चर जो है वो कैसे बना होगा, अब ये हम देखते हैं. This is the structure. चलिए पहले दोनों कार्बन बना लेते हैं, यहाँ पर एक कार्बन है, यहाँ पर दूसरा कार्बन. ओके, कार्बन के पास कितने वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स हैं, 4. सिमिलरली जो दूसरा कार्बन है उसके पास भी कितने वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स हैं, लेट इट बी 4. ओके, बना दिया हमने दोनों के वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स लिख दिए. अब एक कार्बन पे आपने 3 hydrogens अटैच करने हैं, तो 1 hydrogen, here is the 2nd hydrogen and here is the 3rd hydrogen. Similarly, here is the 1st, 2nd and here is the 3rd hydrogen. तो अगर मैं डॉट स्ट्रक्चर की फॉर्म में इसको रिप्रेजेंट करूं तो द स्ट्रक्चर विल बी लाइक दिस फॉर द इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर. हाँ जी, क्लियर है बेटा. ओके, तो अब कैन वी इमेजिन, देखो ये कार्बन 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 और 8 देखिए आपको 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 and 8. ओके, तो दैट मींस इस कार्बन का ऑक्टेट कैसे कंप्लीट हुआ होगा, ऐसे. सिमिलरली इस कार्बन का भी ऑक्टेट ऐसे ही कंप्लीट हुआ होगा, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 and 8. ओके, so can we write it like this or draw it like this. दोनों कार्बन के ऑक्टेट कंप्लीट हो गए. अब दोनों जितने भी 6 के 6 hydrogen लगे हैं उन सबके डुप्लेट कंप्लीट हो गए. द डुप्लेट ऑफ ऑल द 6 hydrogen दे आर कंप्लीटेड नाउ. सो दिस इज हाउ द स्ट्रक्चर विल बी फॉर्म. ओके, अब मुझे थर्ड मेंबर बताओ कौन सा बनेगा, C3. What will be the third member now? Myth, ith, उसके बाद yes, myth, ith के बाद propane. Very good. Now the next will be propane. Okay. Now according to this general formula, हम क्या कर रहे हैं, हम एक कार्बन को और 2 hydrogens को इंक्रीज कर रहे हैं बस. देखो पहले CH4 था, C2H6, C3H8. अब अगर आप ये फॉर्मूला देखो भी ना, ठीक है, तो देन ऑल्सो यू कैन प्रिडिक्ट द नेक्स्ट मेंबर.
देन ऑल्सो यू कैन प्रिडिक्ट द नेक्स्ट मेंबर. अगर इसमें देखो एक कार्बन है, चार हाइड्रोजन है, यहाँ पे मैंने एक कार्बन बढ़ा दिया और दो हाइड्रोजन बढ़ा दिए, यहाँ पर भी सेम किया, एक कार्बन इंक्रीज किया और दो हाइड्रोजन इंक्रीज किए, तो नेक्स्ट मेंबर विल बी एक कार्बन बढ़ाओ और दो हाइड्रोजन बढ़ाओ, तो दैट विल बी C4H10. उससे नेक्स्ट C5H12, एक कार्बन और दो हाइड्रोजन. नेक्स्ट C6H14. ओके, सो इन दिस वे द सीरीज विल गो ऑन. मीथेन, इथेन, प्रोपेन, ब्यूटेन, पेंटेन एंड हेक्सेन. ओके, सो दीज आर द फर्स्ट सिक्स मेंबर्स ऑफ द अनसैचुरेटेड कंपाउंड्स, और यू कैन से द एल्केन फैमिली. तो ये एल्केन फैमिली हमने कर ली है यहाँ तक. इफ यू हैव एनी डाउट यू कैन आस्क बेटा. किसी को कोई डाउट है एल्केन फैमिली में तो आप पूछ सकते हो. ओके, राइट. इन सब के अगर आप ओपन स्ट्रक्चर्स देखो, अब देखो एक चीज और, सी अब मैंने ये क्लोज्ड स्ट्रक्चर लिखे हैं इनके, राइट. पूरे हमने खोल के ये स्ट्रक्चर्स नहीं लिखे हैं. नाउ वन थिंग मोर, हाउ वी आर गोइंग टू एक्सप्रेस दी स्ट्रक्चर्स इन अ कंप्लीट स्ट्रक्चरल वे, स्ट्रक्चर की फॉर्म में. ओके, यहां तक मैंने आपको बताया. सबसे पहले C3H8 का स्ट्रक्चर आप कैसे लिखोगे, जस्ट सिंपली राइट डाउन द कार्बन एटम्स. तीन कार्बन है तो हमने तीन कार्बन एटम्स लिखने हैं. अब हमें पता है एन का मतलब क्या है, कि इन सारे कार्बन एटम्स में कौन सा बॉन्ड आएगा, सिंगल बॉन्ड. ओके, सो कनेक्ट ऑल दीज विद अ सिंगल बॉन्ड, कर दिया हमने कनेक्ट. ओके, वन थिंग यू हैव टू रिमेम्बर इज दैट कार्बन, इट कैन मैक्सिमम फॉर्म फोर बॉन्ड्स, बिकॉज कार्बन इज टेट्रावेलेंट. ओके, कार्बन क्या है, टेट्रावेलेंट है, तो एक कार्बन जो है वो चार बॉन्ड्स बना सकता है. अब देखो हर एक कार्बन ने, इस कार्बन ने कितने बॉन्ड बनाए हैं, आगे एक बॉन्ड बनाया है इसके साथ, यानी कि अभी भी इसके तीन बॉन्ड्स जो है वो पड़े हैं. सिमिलरली इफ आई टॉक अबाउट दिस सेकेंड कार्बन, ये फर्स्ट कार्बन हो गया, ये सेकेंड कार्बन ने दो बॉन्ड्स बना लिए. दिस सेकेंड कार्बन इट हैज फॉर्म्ड टू बॉन्ड्स, एक और दो, तो यानी कि और कितने इसके पड़े हैं, इट इज लेफ्ट विद टू बॉन्ड्स, तो ये दो बॉन्ड्स मैंने यहाँ पे बता दिए इसके. ओके, द थर्ड कार्बन अगेन इट हैज फॉर्म्ड ओनली वन सिंगल बॉन्ड विद दिस कार्बन, तो यानी कि अभी भी ये तीन और बॉन्ड्स बना सकता है. ओके, नाउ ये जो आपने एक्स्ट्रा बॉन्ड्स लगाए हैं, दैट मींस हेयर यू आर गोइंग टू अटैच हाइड्रोजन एटम, तो ये आठ हाइड्रोजन एटम कैसे अटैच होंगे, ऐसे अटैच होंगे, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 and 8. ओके, इज दिस क्लियर. सिमिलरली अगर आप C5H12 का स्ट्रक्चर देखो, सिमिलरली इफ यू सी द स्ट्रक्चर ऑफ C5H12, C5 का मतलब क्या है कि पांच कार्बन है, 1, 2, 3, 4, 5. सो मैंने पांच कार्बन बना दिए यहाँ पे. नाउ दे ऑल आर सिंगली बॉन्डेड, तो सबके सिंगल बॉन्ड बनाओ. दे ऑल आर सिंगली बॉन्डेड. अब इस कार्बन ने एक बॉन्ड बना दिया तो तीन और बनाएगा, इस कार्बन ने दो बना दिए दो और बनाएगा, सेम इस कार्बन ने दो बना दिए तो दो, अगेन दिस कार्बन हैज मेड टू बॉन्ड, दिस कार्बन हैज ओनली फॉर्म्ड वन बॉन्ड, तो तीन और बनाएगा. सो इन दिस वे वी आर गोइंग टू रिप्रेजेंट द स्ट्रक्चर. ओके, सो यू कैन काउंट 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. तो C5H12 था, तो 12 हाइड्रोजन ऐसे अरेंज होंगे. अब इसका डॉट स्ट्रक्चर बनाना,
वैसे तो इजी है ठीक है, बट इतने ज्यादा हम कॉम्प्लेक्स जो कंपाउंड्स हैं उनके नहीं देते हैं. ओके ये चार जो हैं वो कार्बन के हो गए, ये इस कार्बन ने एक दिया होगा. ओके सिमिलरली इस कार्बन के चार, इस हाइड्रोजन ने एक दिया होगा, इस हाइड्रोजन ने एक, इस हाइड्रोजन ने एक कॉन्ट्रीब्यूट किया होगा, सिमिलरली इस कार्बन ने एक कॉन्ट्रीब्यूट किया होगा. तो ऐसे ये इतना बॉन्ड बना होगा. ओके तो ऐसे ये इतने सारे जो बॉन्ड्स हैं वो बने होंगे. सिमिलरली इस कार्बन ने भी इस कार्बन को अपने इलेक्ट्रॉन्स दिए होंगे. ओके नाउ डिफरेंट डिफरेंट हाइड्रोजन बना देते हैं. अब इस कार्बन के साथ एक बॉन्ड हो जाएगा, इस हाइड्रोजन के साथ एक बॉन्ड हो जाएगा. तो ऐसे इसके जो बॉन्ड्स हैं वो कंप्लीट हो जाएंगे. ओके तो बस आपने सबके जो हैं वो इलेक्ट्रॉन्स लिखने हैं. हर एक कार्बन के चार इलेक्ट्रॉन्स लिखने हैं राइट. सब में एक एक कार्बन का बॉन्ड बनेगा और बाकी जितने रह गए वो हाइड्रोजन के साथ कंबाइन कर जाएंगे. सो इन दिस वे द स्ट्रक्चर इज फॉर्म्ड इन केस ऑफ एल्केन्स. नाउ कमिंग टू द नेक्स्ट इज एल्कीन्स. Now coming to the next is alkenes. Alkenes they are the hydrocarbons that bear double bond. तो यहाँ पर कार्बन कार्बन के बीच में कौन सा बॉन्ड हमने लगाना है? डबल बॉन्ड लगाना. ओके नाउ दीज हाइड्रोकार्बन्स दे आर नोन एज एल्कीन्स वेयर दे आर हैविंग द जनरल फॉर्मूला ऑफ CnH2n ओनली. ठीक है वहां पे आपने प्लस टू किया था, यहाँ पे हमने प्लस टू नहीं करना है. ओके यहाँ पर जो दो हाइड्रोजन है वो कम हो जाएंगे. ओके इज दिस क्लियर? यहाँ पर दो हाइड्रोजन आपके कम हो जाएंगे. नाउ हेयर यू कांट स्टार्ट फ्रॉम द फर्स्ट मेंबर डेट इज C1. हम नहीं शुरू कर सकते हैं क्योंकि यहाँ पर ये कंपल्शन है कि कार्बन कार्बन के बीच में कौन सा बॉन्ड होना चाहिए? डबल बॉन्ड. और डबल बॉन्ड एस्टेब्लिश करने के लिए आपको सबसे पहले दो कार्बन की रिक्वायरमेंट है. सो दैट्स व्हाई मीथेन इज नॉट पॉसिबल. ओके हियर द फर्स्ट मेंबर विल स्टार्ट फ्रॉम इथीन. इसका जो फर्स्ट मेंबर है वो कहां से स्टार्ट होगा? इथीन से स्टार्ट होगा. रीजन बीइंग कि हमें कार्बन कार्बन के बीच में कौन सा बॉन्ड चाहिए? डबल बॉन्ड. दैट मीन्स वी रिक्वायर टू कार्बन. तो दो कार्बन चाहिए हमें, इसीलिए जो हमें हमारा फर्स्ट मेंबर मिलेगा द सिंपलेस्ट एल्कीन दैट विल स्टार्ट फ्रॉम इथीन नॉट मीथीन राइट. तो चलिए लिखते हैं C2 दैट विल बी C2H4. ये होगा आपका सबसे पहला मेंबर C2H4 दैट इज नोन एज इथीन. अभी मैंने बताया आपको राइट. और इट कैन ऑल्सो बी कॉल्ड एज इथाइलीन. इसको और क्या कह सकते हो आप? अनदर नेम इथीन भी कह सकते हो और इथाइलीन भी कह सकते हो. कमिंग टू द सेकेंड C3. अगर मैं यहाँ पे 3 पुट कर देती हूँ तो 3 2 6. तो अगेन यू कैन सी दे आर हैविंग द डिफरेंस ऑफ CH2. एक कार्बन और दो हाइड्रोजन आप इंक्रीज करो तो आपको नेक्स्ट मेंबर मिल जाएगा C4 जैसे हमें पहले मिले थे. तो यहां पर भी हमने क्या किया है? एक कार्बन और दो हाइड्रोजन को इंक्रीज कर दिया C5H10. हाँ जी ठीक है. तो नेमिंग क्या हो जाएगी? इथीन प्रोपीन ब्यूटीन पेंटीन. वर्ड रूट इज पेन और साथ में आपने इन अटैच करना है. वर्ड रूट इज ब्यूट और साथ में आपने इन अटैच करना है. वर्ड रूट इज प्रॉप और साथ में आपने इन अटैच करना है. वर्ड रूट इज इट साथ में आपने इन अटैच करना है. सो इथीन प्रोपीन ब्यूटीन पेंटीन हेक्सीन हेप्टीन. ओके सो दीज विल बी दी अदर मेंबर्स ऑफ दी फैमिली of alkene family. Okay, now let's discuss the very simplest structure of ethene.
तो C2H4 का स्ट्रक्चर डिस्कस करते हैं. सो फॉर द डिस्कशन ऑफ द स्ट्रक्चर यू नो बोथ द कार्बन दे आर बियरिंग द डबल बॉन्ड. यही हम कह रहे हैं कि कार्बन कार्बन के बीच में कौन से बॉन्ड हैं, डबल बॉन्ड है. इज दिस क्लियर? इज दिस क्लियर? चलिए अब दो मैंने कार्बन लगा दिए हैं, बाकी मैंने चार हाइड्रोजन अटैच करने हैं. तो अगर मैं देखूं इस कार्बन ने दो बॉन्ड्स बनाए हैं, यानी कि दो बॉन्ड्स अभी भी इसके बनाने वाले पड़े हैं. सिमिलरली इस कार्बन ने भी दो बॉन्ड्स बनाए हैं, तो दो और बॉन्ड्स जो हैं वो इसके बनाने वाले हैं. ओके सो यहाँ पर दो जगह क्या आएगा, हाइड्रोजन अटैच होगा. सो दिस इज द स्ट्रक्चर ऑफ इथीन. और यही अगर मैं इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर बनाऊं इसका, तो दो कार्बन है, तो दो कार्बन के चार जो हैं वो वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स हैं, ऐसे ही बनेगा. यहां पे बना देते हैं. देखिए बेटा ओके सी दिस कार्बन इज हैविंग द फोर इलेक्ट्रॉन्स वैलेंस इलेक्ट्रॉन. दिस कार्बन के पास भी चार वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स है. ओके बट सिंस देयर इज फॉर्मेशन ऑफ डबल बॉन्ड, इसका मतलब क्या है कि यहाँ पर ये वाला कार्बन जो है वो दो इलेक्ट्रॉन्स दे रहा है, सिमिलरली ये कार्बन भी जो है वो दो इलेक्ट्रॉन्स दे रहा है. ओके सो यहाँ पर एक बॉन्डिंग एक बॉन्ड बनेगा, यहाँ पर दूसरा बॉन्ड बनेगा. ओके सो द नेक्स्ट बॉन्ड विल बी फॉर्म्ड बाय द हाइड्रोजन्स इन विच दे विल बी कंप्लीटिंग देयर डुप्लेट. ओके सो लाइक दिस आल्सो यू कैन शो. यस अंशिका आप पोजीशन चेंज कर सकते हो, जैसे उसमें मैंने यहाँ पर और यहाँ पर बनाया, अब इसमें मैंने यहाँ पर और ऐसे शो कर दिया. सो दैट इज नॉट द केस, आप जैसे मर्जी बना सकते हो. आप ऐसे भी बना सकते हो, आप ऐसे भी बना सकते हो, आप ऐसे भी बना सकते हो. ओके बट जैसे भी बनाओगे दोनों तरफ सेम बना दो. ओके तो हम ऐसे भी शो कर सकते हैं. ओके क्योंकि हमने सिर्फ बॉन्डिंग शो करनी है, जहां मर्जी आप उसको अटैच कर सकते हो, ऐसे ऊपर नीचे की तरफ भी कर सकते हो, ऊपर ऊपर भी कर सकते हो. तो हाइड्रोजन की पोजीशन जहां मर्जी आप शो कर सकते हो. ओके सो दिस इज अबाउट द इथीन द एल्कीन्स राइट. सो यू कैन सी हेयर द डबल बॉन्ड इज फॉर्म. देख सकते हो आप यहाँ पर मैंने डबल बॉन्ड बनाया है. ओके द कार्बन कार्बन इज बेयरिंग अ डबल बॉन्ड बिटवीन द. इन द सेम वे फॉर द ट्रिपल बॉन्डेड स्ट्रक्चर. ट्रिपल बॉन्डेड स्ट्रक्चर में हम किसकी बात करेंगे? वी विल बी टॉकिंग अबाउट द एल्काइन्स इन विच द कार्बन कार्बन इज हैविंग अ ट्रिपल बॉन्ड. ओके देयर जनरल फॉर्मूला इज सी एन एच 2N-2, CnH2n-2. Again, since we need a triple bond between the two carbon atoms, तो इसीलिए हम यहाँ पर again they will be started from ith, ठीक है? तो C2 से ही हम start करेंगे. तो इसका first name क्या बन जाता है? Ith plus ine, that is ethine. Similarly, you will get propyne, butyne, pentyne, hexyne, heptyne. ओके द नेक्स्ट मेंबर्स. तो इथाइन का स्ट्रक्चर लिखें तो यहाँ पर C2 पुट करना पड़ेगा, N को 2 पुट करना पड़ेगा हमें. यहाँ पर भी N को 2 पुट करो, 2 2 4, 4 माइनस 2, 2. तो इसका स्ट्रक्चर क्या है? C2H2. तो इसका स्ट्रक्चर क्या बन जाता है जब हम इसमें N को 2 पुट करते हैं? C2H2 2 4 4 माइनस 2 इज 2. ओके तो इसका स्ट्रक्चर कैसा इमेजिन कर सकते हैं हम? ऐसा होगा. दिस विल बी द स्ट्रक्चर ऑफ दिस वेयर द कार्बन कार्बन इज बेयरिंग ट्रिपल बॉन्ड
और क्योंकि क्योंकि तीन जो हैं वो ऑलरेडी कार्बन ने बॉन्ड बना दिए हैं, कार्बन इज टेट्रावेलेंट सो इट इज लेफ्ट विद ओनली वन बॉन्ड, तो वो एक बॉन्ड किसके साथ बनाएगा, हाइड्रोजन के साथ. ओके एंड इट्स इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर विल बी लाइक दिस. तो ऐसा होगा, एक दो तीन, तीन बॉन्ड इस कार्बन के और ये चौथा, एक दो तीन, तीन बॉन्ड इस कार्बन के और ये फोर्थ बॉन्ड. तो ये वाला जो बॉन्ड है ये इसके हाइड्रोजन के साथ बनाएगा और ये वाले जो तीन है वो कार्बन कार्बन के साथ बनेगा. सो दैट इज द इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर फॉर द इथाइन. सो दिस लीड्स टू द ट्रिपल बॉन्ड फॉर्मेशन. ओके सो दैट्स व्हाई दे आर नोन एज एल्काइन्स, राइट?